क्या आप भी सर्दी जुकाम से परेशान हैं? आज आप जानेंगे कि कैसे बिना दवाई के सर्दी जुकाम को ठीक किया जा सकता है। ठंडे पानी और कोल्ड ड्रिंक से बचें। मसालेदार खाना और बाहर की कोई भी मसालेदार चीज ना खाएं। चाय, कॉफी जैसी चीजों का कम से कम सेवन करें। पानी को भी उबाल कर पिएं। सुबह की हल्की धूप में 1 घंटे तक जरूर बैठे। गर्म कपड़े पहने और हाथ पैरों को भी सुरक्षित रखें। याद रखें, अगर सर्दी जुकाम 7 दिन से ज्यादा है तो डॉक्टर से एक बार सलाह जरूर ले। ये कोई बड़ी बीमारी नहीं है, पर आपको कोई और बीमारी है तो उसे जरूर बढ़ा सकती है।